नेतागण और बहनों भाइयों में आप का स्वागत करता हूँ कि दिल्ली के मुख्यमंत्री झारखण्ड के मुख्यमंत्री इनके खिलाफ जिस तरह की कार्रवाई सरकार ने की प्रजातंत्र पर और देश की संविधान पर एक जबरदस्त चोत है हमला है इस देश के प्रजातंत्र और संविधान को बचाना हो तो इनके खिलाफ जो राजनैतिक शक्तियाँ आज भारतीय जनता पार्टी और उनके साथी को दिखा रहे हैं इस वजह से हम लोगों को सोचने का समय आ गया और सोचना हो आज केजरीवाल भाई हमला हुआ उनको जेल में भेजा इससे पहले झारखंड के मुख्यमंत्री को इसे तरह तो से और इससे ले चाहे दिल्ली के हो चाहे महाराष्ट्र के हो चाहे पश्चिम बंगाल के हो कई राजनीतिक नेता चाहे एम एल ए हो चाहे पार्लियामेंट का सदस्य हो उन्हें जेल में भेजने का काम ये सरकार ने किया ये एक्शन ये एक्शन संविधान से हमला है यह एक्सर खजा संसर भर हमला है और जब लाला साहब अम्बेडकर जी तो ने जब संविधान हमले दिया इस पर हमला होता है खजा संसद हमला होता है तो हर राजनीति की जिम्मेदारी है इसको बचाने के लिए मिलकर हम लोगों को कदम उठाना होगा ये कदम कैसे उठाएंगे मैं कोई ज़्यादा महीने के लिए खड़ा नहीं हूँ मगर आज देश में इलेक्शन की प्रक्रिया शुरू हुई इस इलेक्शन में जिस मतदाता केंद्र पर आप जाएंगे वह एक बात हमेशा ध्यान में रहती है कि आपका वोट लाजव है और उनका जो उनके साथीदार है इनके खिलाफ दीजिए उनका दिखीज करिए और देश के सामने और देश जाते हो, कि देश की जनता किस तरह से कदम उठाती है इसका एक उदाहरण आप देख सकते हैं तो दीजिए इतना मैं कैसा हूँ और आपसे इजाजत देता हूँ जय हिंदी